सूरज तपती धरती जलता तवा समान, फिर भी मजदूर किसान करते रहते हैं अपने खेत में काम। हमसे है हम वतन हमारा हम वतन की शान, क्योंकि हम मजदूर किसान। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिलांचल। नमस्कार मित्रों, मैं आपका देश प्रेमी। मैं बारिश का आनंद ले रहा हूँ। पहली बार मिथिलांचल की धरती पे बारिश का आनंद ले रहे हैं हम लोग। आखिर सब्र हम लोग का सोच संतोष और सब्र काम आया और मानसून अपना रूप रंग अभी से ही दिखाने लगी है। मित्रों, खेती बाड़ी और किसानी मजदूरी से जुड़ा हुआ प्रदेश हम बिहार में रहते हैं। देखिए, आज हमारे सावन आगमन की सूचना, बारिश का आनंद लेते हुए आज मैं अपने बगीचे में टहल रहा हूँ। और आई रुत मतवाली बिछाने हरियाली, साजने लाई है धरती की दुल्हन को। छतरी न खोल बरसात में, भीग जाने दे तेरी याद में, भीग जाने दे तेरी याद में।